खांस खांस के बिल्कुल बुरा हाल हो चुका है, तो अब देर मत कीजिए। पतीले में डालिए आधा कप पानी और आधी कटोरी गुड़। इसको पिघला लीजिए और थोड़ा गाढ़ा कर लीजिए 1-2 मिनट। उसके बाद इसमें 1/3 चम्मच सौंठ का पाउडर डालिए और 1/3 चम्मच ही कुटी हुई काली मिर्च डाल दीजिए। अच्छे से मिलाइए। थोड़ा सा इसमें 2-3 चुटकी नमक डाल दीजिए और 1 चुटकी इसमें हल्दी डाल दीजिए। अच्छे से मिलाइए और इस तरह जब ये शहद जैसी हो जाए तो किसी कांच की शीशी में डाल के रख लीजिए। दिन में 3 टाइम लीजिए 1-1 चम्मच और उसके बाद पानी नहीं पीना है। पानी पीना है तो आपने आधा घंटा बाद गर्म पानी पीना है। एक ही दिन में आपकी खांसी 70 से 80% ठीक और 2 दिन में बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी।